السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين يا رب العالمين ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی اور منتظم ہے۔ درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ معزز سامعین اکرام، آج ہم سورہ معارج پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے پہلے یعنی 29ویں پارے میں ہم نے سب سے پہلے سورہ ملک پڑھا، جس کا مرکزی مضمون اللہ رب العزت کا تعارف تھا، اللہ کی پہچان، اور سورہ قلم، اس کے بعد سورہ قلم پڑھا جس کا مرکزی مضمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، آپ کا کردار بتایا گیا، آپ کا کیریکٹر بتایا گیا، یعنی ہمیں یہ درس دیا گیا کہ ایک دائی کیسا ہونا چاہیے، ایک دین کی طرف بلانے والا کیسا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد سورہ حاقہ، حاقہ کا مرکزی مضمون آخرت کا ذکر اس کے اندر تھا کہ آخرت کا ہمیں یقین کیسا مضبوط ہونا چاہیے، اور یہاں پر سورہ معارج میں عبادت کا ذکر ہے۔ تو جہاں ہماری اللہ رب العزت سے اچھی معرفت ہو، اللہ کی پہچان ہو، توحید کا علم ہو، وہیں اس کی دعوت بھی ہو، اور دعوت کے لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمارے اخلاق اچھے ہوں، ہمارا کردار، ہمارا کیریکٹر اچھا ہو، اور آخرت کا یقین مضبوط ہو، کیونکہ آخرت کا یقین ہی ہمیں عمل پر کھڑا کرتا ہے، اور عبادت بھی ہماری اچھی ہونی چاہیے۔ جہاں پر ہمارے اخلاق اچھے ہوں لوگوں کے ساتھ، وہیں خالق کے ساتھ ہمارا تعلق بھی مضبوط ہو۔ اخلاق اچھے ہو، ایمان اچھا ہو، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایمان اچھا ہو جائے گا اور اخلاق اچھے ہو جائیں گے اس کے بعد دعوت دیں گے، یہ اس کا ہرگز مطلب نہیں۔ امام ابن تیمیہ کہتے ہیں، تم میں سے کوئی ہرگز یہ نہ کہے کہ میں اس وقت تک دعوت نہیں دوں گا جب تک ایمان و عمل میں مکمل نہ ہو جاؤں، کیونکہ ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ ایمان تو بڑھتا رہے گا نا، ایک مومن کا ایمان بڑھتا رہتا ہے یا گھٹتا بھی ہے، اور اس انتظار میں کہ ایمان مکمل ہو جائے گا یا اخلاق مکمل ہو جائیں گے اس کے بعد دعوت دیں گے، تو اس سے تو موت ہی آ جائے گی۔ تو گویا کہ یہ ایسی چیز ہے کہ ایمان آتا رہے، علم آتا رہے گا، اور اس علم کو ہم لوگوں تک پہنچاتے رہے، اپنے اخلاق کو بلند کرتے رہے، اور یہ ایک ایسا ہے کہ جب ہم کسی کو دعوت دیتے ہیں تو وہ چیز پلٹ کر کے ہم پر آتی ہے، اور پھر ہم خود اپنے آپ کو سدھارنے کی پھر کوشش کرتے ہیں۔ جیسے جہاں پہ دعوت کے لیے اللہ رب العزت ابھارا ہے، تو وہاں پر بھی آپ ایک بات کو غور کریں گے کہ اللہ فرماتا ہے تَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، کہ بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اللہ پر ایمان رکھو۔ اللہ پر ایمان کو اللہ نے بعد ملایا، کیونکہ ایمان تو آتا رہے گا، بڑھتا رہے گا، اور تَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ اس کو پہلے لائے۔ تو اس چیز کا انتظار کیے بغیر کہ میں کمپلیٹ ہو جاؤں گا پھر اس کے بعد دعوت کا کام کروں گا، تو کمپلیٹ تو ہم جیسے صحابہ اکرام تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے تو ہو ہی نہیں سکتے۔ تو جو علم آ رہا ہے اس کو ہم لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اپنے اخلاق کے اوپر نظر رکھیں گے کہ ہمارا کیریکٹر اچھے سے اچھا ہو، آخرت میں ہمارا یقین مضبوط ہونا چاہیے، اور توحید ہماری مضبوط ہونا چاہیے، اور عبادات وہ ہمارے مکمل ہونے چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں مسلم بنائے۔ سورہ معارج، میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے پاس پین اور کاپی ہوگی اور قرآن کھلا ہوا ہوگا۔ ایک چیز ہم اچھی طرح سمجھ لیں کہ اگر قرآن ہمارے سامنے کھلا ہوا نہیں ہے تو اس درس کا ویسا فائدہ نہیں ہوگا جیسا ہونا چاہیے۔ ہماری آیتوں کے اوپر نظر ہونی چاہیے۔ اس کے پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، لیکن کچھ لوگ نئے ہیں اس لیے پھر سے اس کا یاد دہانی کرا دیتا ہوں کہ آپ نوٹس کیسے بنائیں، اس قرآن کی کلاس کے نوٹس کیسے بنائیں گے۔ تو قرآن کی تفسیر کا کیا اصول ہے؟ قرآن کی تفسیر کا یہ اصول ہے کہ قرآن کی تفسیر پہلے قرآن سے خود ہوتی ہے۔ جیسے نماز کا ذکر اگر آپ قرآن میں ساری جگہ سے اکٹھا کر لیں گے تو نماز کا کے احکام و مسائل کافی کچھ کلیئر ہو جائیں، پھر اس کے بعد صحیح احادیث سے اس کا ایکسپلینیشن ہوتا ہے، اس کی تفسیر ہوتی ہے، اور پھر صحابہ کرام کے اقوال سے، کیونکہ صحابہ کرام کے بھی اقوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روشنی میں ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہمارے لیے اس آیت میں کیا نصیحت اور وصیت تھی،
तो सबसे पहले कुरान की तफसीर कुरान से होगी। एक और एग्जांपल के तौर पर आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक का वाकया और इबलीस से जो बात हुई थी, फरिश्तों से जो मुकालमा हुआ था, बात हुई थी, इसका जिक्र कुरान में 7 मकाम पर है। अगर वो 7 मकाम को जोड़ करके आप एक साथ पढ़ेंगे तो उसकी अपने आप तफसीर हो जाएगी। और मजीद तफसीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान से यानी अहादीस से और सहाबा इकराम के अकवाल से। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि इस वाकये में हमारे लिए क्या क्या नसीहतें और वसीयतें थी, इसके अंदर क्या अहकाम और मसाइल थे, इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें किस चीज से रोका है और किस चीज का हुक्म दिया है। तो यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आयत नंबर 1 और 2 में जो सूरह मारिज पढ़ूंगा तो उसके उससे मिलती जुलती या उसको एक्सप्लेन करने वाली, उसको तफसीर करने वाली आयतें कुरान में और कहाँ है उसका मैं जिक्र करूंगा। तो उसको आप नोट करेंगे कि सूरह मारिज आयत नंबर 1 और 2 की तफसीर में ये आयतें भी हैं। फिर उसके बाद सही अहादीस मैं आपके सामने पेश करूंगा, फिर उस सही अहादीस का आप नंबर वहां पे नोट करेंगे। अभी वक्त ना मिले तो सिर्फ कुरान की आयत, कुरान का सूरह और आयत नंबर लिख लें, हदीस का नंबर लिख लें और बात को गौर से समझें। अभी पूरा अगर लिखेंगे तो आप सुन नहीं पाएंगे, तो सिर्फ सूरह नंबर आयत नंबर लिख लें। इस आयत की तफसीर में ये आयतें बताई गई, ये सूरतें बताई गई और ये हदीस बताई गई और उस हदीस का नंबर आप नोट कर लें बाद में। और फिर सहाबा के अकवाल उस आयत के ऊपर क्या थे, फिर उस आयत से हमारे लिए क्या वसीयत और नसीहतें हैं, हमारे लिए उसमें क्या इबरतें हैं, उसमें हमारे लिए अवामिर और नवाही क्या है, उसको आप एक शॉर्ट में नोट कर लें। इस तरीके से आप अपने नोट्स तैयार करेंगे और जब क्लास के बाद वक्त आपको मिलेगा तो वहां पर उन आयतों को कंप्लीट लिखेंगे और हदीस को भी आप हदीस की किताब से या किसी ऐप के जरिए से नोट करेंगे। इस तरीके से आप अपने नोट्स बनाएंगे। ये नोट्स अभी जब आप बनाएंगे तो इसकी अहमियत आपको पता नहीं चलेगी, लेकिन जिस वक्त आप इस रुकू को बयान करेंगे, इस सूरत को बयान करेंगे अपने बच्चों के सामने या दूसरों के सामने, उस वक्त आपको पता चलेगा कि ये नोट्स हमारे कितने जरूरी थे, क्योंकि ये समझाने के लिए आपके सामने एक पूरा मटेरियल होगा इंशाल्लाह ताला। चलें, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सही मानों में कुरान फहमी का ज़ौक और शौक अता फरमाए, हमें तदब्बुर करने की, ईमान लाने की और उससे नसीहत लेने की और उस पर अमल करने की अल्लाह रब्बुल इज्जत इखलास के साथ हमें तौफीक और रफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। ए अल्लाह, हम तेरी पनाह में आते हैं शैतान से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। इस अजीम काम को हम सारी कायनात के खालिक और मालिक, जो हमारा रब है, जो सारी मखलूक का खालिक और मालिक है, उसके नाम से शुरू कर रहे हैं और वो रब रहमान और रहीम। एक साइल ने साला, साइल यानी सवाल करना। सवाल दो किस्म के होते हैं, एक सवाल पूछना क्वेश्चन करना और एक सवाल होता है मांगना। जैसे कि हम सवाल करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से, यानी हम अल्लाह से मांगते हैं। यहाँ पे साला का जो लफ्ज है वो मांगने से है। यहाँ पे सवाल कर रहे हैं यानी मांग रहे हैं कौन, मुश्रिकी ने मक्का, क्योंकि ये मक्की सूरत है और मुश्रिकी ने मक्का को जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की तरफ बुला रहे थे और उन्हें बता रहे थे कि अगर तुम तौहीद में नहीं आए, एक रब के मानने वाले नहीं हुए और मुझे तुमने रसूल नहीं माना, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल नहीं माना, आखिरत पर यकीन नहीं रखा, तो कयामत होगी और कयामत के बाद तुम्हें अपने खालिक के सामने हाजिर किया जाएगा और वहां से वहां पर तुम्हारे नामे आमल खोले जाएंगे और तुम्हारा हिसाब किताब होगा। तो ये सुन करके वो सवाल करते हैं यानी वो मांगते हैं, यानी अल्लाह के नबी का इनकार करते हैं, मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि तुम तो अजाब ले आओ। तो वही जिक्र है यहाँ पर, साला साइलुन बे अजाब इन वाके। क्या सवाल, एक सवाल, एक साइल ने अजाब मांगा जो वाके होने वाला है, वाके यानी जो हो करके रहेगा, ऐसा ही अजाब मांगता है। काफिरों पर कोई उसे टालने वाला नहीं, वो एक ऐसा अजाब है जो हो करके रहेगा, ऐसी चीज मांगता है जो हो करके रहेगी, यानी कयामत आ करके रहेगी और काफिरों पर कोई उसे टालने वाला नहीं, यानी ये अजाब काफिरों के ऊपर आता है और अजाब जब आ जाएगा तो ये टला नहीं जाएगा। हम सब जानते हैं कि कयामत उस वक्त आएगी जब इस रूह जमीन पे कोई ईमान वाला नहीं होगा, यानी कयामत के पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत एक हवा चलाएगा जिससे ईमान वालों की रूह, जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत कब्ज कर, और फिर सिर्फ नाफरमान लोग बचेंगे और उनके ऊपर ही कयामत वाके होगी। इस ताल्लुक से और भी दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया, जैसे सूरह मुल्क यानी सूरह आयत नंबर 1 और 2 की तफसीर के लिए आप देख सकते हैं दूसरे मकामात पर, सूरह मुल्क आयत नंबर 25-25, वयकूलूना मा तहाज़ल वअदु इन कुंतुम सादिकीन, और वो कहते हैं कि ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। यानी मजाकिया अंदाज में अंबिया अलैहिस्सलाम को इस तरीके से कहते हैं
कि अगर तुम सच्चे हो तो कब पूरा होगा अजाब, ले आओ अजाब को। इस तरीके से सूरह अनफाल आयत नंबर 32 के अंदर 32 यहाँ पर ये अल्लाह ताला से अजाब की दुआ कर रहे, दरख्वास्त कर रहे, ए अल्लाह अगर सिर्फ यही तेरे तरफ से हक है, यानी ये कुरान ही तेरे तरफ से हक है, ए अल्लाह ये देखिए मुश्रिकीन मक्का कैसी इनकी हठधर्मी कि ए अल्लाह अगर सिर्फ यही तेरे तरफ से हक है, यानी कुरान हक है, नबी हक है, दीन हक है, तो हम पर आसमान से पत्थर बरसा या हम पर कोई दर्दनाक अजाब भेज। ये ऐसा कौन कह सकता है जिसको ईमान ना, और जिसको ईमान होता है वो अजाब का सुन करके डर जाता है, कांप जाता है, लेकिन जिसको ईमान नहीं होता वो ऐसी बेतुकी बातें करता है। इस तरीके से सूरह हज आयत नंबर 47, और वो तुझसे अजाब जल्दी लाने का मुतालबा करते हैं और अल्लाह हरगिज अपने वादे के खिलाफ वर्जी नहीं करता, यानी कि अल्लाह का वादा है और अल्लाह अपने वादे के खिलाफ वर्जी नहीं करता, अजाब आ करके रहेगा। क्यों रोका गया है? क्योंकि उसका एक वक्त मुकर्रर है। जैसे सूरह अनकबूत आयत नंबर 53 और 54 में अल्लाह फरमाता है और वो तुझसे जल्दी अजाब का मुतालबा करते हैं और अगर एक मुकर्रर वक्त ना होता तो उन पर अजाब जरूर आ जाता और यकीनन वो उन पर जरूर आ चुकने वाला है और वो शऊर भी ना रखेंगे, मतलब जब अजाब आएगा तो उन्हें शऊर होगा और वो तुझसे जल्दी अजाब का मुतालबा करते हैं। इसमें हमारे लिए क्या नसीहत थी? इसमें हमारे लिए नसीहत ये है कि जो गैर ईमान वाला है वो इस किस्म के मुतालबे करेगा, यकीन नहीं होगा उसको कि हाँ ठीक है जब अजाब आएगा देख लेंगे, मरने के बाद देख लेंगे किसने देखा है, और जो मोमिन है वो अजाब को सुन करके डर जाए। तो हम अपना मुहासबा करें कि इन आयतों में हमारा क्या तर्ज अमल होता है, यानी ये जो आयतें आती है तो हमारी दिल की कैफियत कैसी होती है उस अजाब को सुन करके, और वो अजाब कैसा है? आयत नंबर 3, उस अल्लाह के तरफ से जो ऊंचे दर्जे वाला है। मारिज का माना होता है ऊपर चढ़ने की चीज, इसलिए इसको सीढ़ी से भी तशबीह दी गई है या समझाया गया है। मारिज ने ऊपर चढ़ने के दिन, तो ऊपर चढ़ना, फरिश्ते भी ऊपर चढ़ते हैं, रूहें भी ऊपर चढ़ती है, नेक लोगों की रूहें और बद लोगों की रूहें नीचे जमीन की तरफ फेंक दी जाती है, और फिर उसकी तफसीर आप पीछे पढ़ चुके हैं सूरह मायदा वगैरह में। उस अल्लाह के तरफ से जो ऊंचे दर्जे वाला है, फरिश्ते और रूह यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके तरफ चढ़ेंगे ऐसे दिन में जिसकी मिकदार 50,000 साल होगी। फरिश्ते और रूह, यहाँ रूह से मुराद जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, तो उस दिन जब चढ़ेंगे तो उसकी मिकदार 50,000 साल के बराबर होगी। यानी हमारे जो दिन है, हमारा दिन कैसे होता है? तुलू आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक ये हमारा दिन होता है, सूरज निकलने से डूबने तक, तो वो एक ही दिन होगा, लेकिन उस दिन की लंबाई, उस दिन की कैफियत 50,000 साल के बराबर होगी। तो इससे मुराद इब्ने अब्बास और मुफस्सिरीन जिनको तफसीर इब्ने कसीर ने यहाँ पे नकल किए हैं, वो फरमाते हैं कि इससे मुराद कयामत का दिन है, क्योंकि कयामत का दिन 50,000 साल का दिन है। ये हमें दूसरी हदीसों से भी पता चलता है, जैसे इमाम मुस्लिम ने एक हदीस लाए हैं, हदीस नंबर 987 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई सोने और चांदी का मालिक उसमें से उसका हक यानी जकात अदा नहीं करता, कोई सोने और चांदी का मालिक है लेकिन उसका वो हक अदा नहीं करता, यानी मिस्कीनों और गरीबों का जिसका वो हक है उसे वो नहीं देता या वो जकात नहीं देता, तो कयामत के दिन उसके लिए आग की तख्ती बनाई जाएगी, यानी उस सोने और चांदी से आग की तख्ती बनाई जाएगी और फिर दोजक की आग से उन्हें खूब गर्म किया जाएगा और पेशानी और पहलू पेशानी और पीठ पर दाग दिया जाएगा। अल्लाह, ये जो सोना और चांदी इकट्ठा कर करके रख रहे हैं और इसका हक अदा नहीं कर रहे तो उनके साथ ये होगा। आप गौर करें, एक माचिस की तीली में जब आग लगती है और आग जब बुझ जाती है तो उस गुल के अंदर उसकी हरारत बाकी रहती है, और वो अगर हमारे चमड़े के ऊपर स्किन के ऊपर रख दिया जाए तो कैसा क्लिप उठता है इंसान, या सिगरेट जलती हुई अगर हमारे स्किन पे लगा दी जाए तो उसकी शिद्दत हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। एक हल्की सी आग इस दुनिया की और उस दुनिया की यानी जहन्नम की 69 गुना तेज आग, और उसमें जिससे दागा जाएगा वो सोना और चांदी जो उसने जमा किया उसको गर्म किया जाएगा उस आग में, और उसके पहलू को, पेशानी को यानी माथे को और पीठ को उसके ऊपर दागा जाएगा। जब वो ठंडी हो जाएगी, मतलब दागते दागते जब वो सील जो है वो ठंडी हो जाएगी तो दोबारा गर्म कर दिया जाएगा और फिर उसे दागा जाएगा उस रोज जिसकी मिकदार 50,000 साल के बराबर है। यह हदीस यहाँ पर लाने का मकसद सिर्फ यह दलील देना था कि कयामत का दिन जो है वो 50,000 साल का दिन है, और ये मुस्लिम शरीफ की हदीस। ये कब होगा?
और ये कब तक होगा? उस दौलतमंद शख्स ने जिसने दौलत का हक अदा नहीं किया है उसके साथ ये होगा कयामत के दिन, वो कयामत का दिन जिसकी मकदार 50,000 साल के बराबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलसल ये काम होता रहेगा, बिल आखिर जब बंदे का फैसला हो जाएगा तो उसे या तो जन्नत का रास्ता बता दिया जाएगा या जहन्नम का दिखा दिया जाएगा। यानी ये जन्नत में भी जाने वाला है, यानी ये तौहीद परस्त तौहीद वाला था, लेकिन उसके बावजूद भी इसने माल का हक अदा नहीं किया। तो 50,000 साल तक कयामत का जो दिन है, हिसाब और किताब का दिन है, उसके ऊपर ये अजाब होता रहेगा। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर चाहेगा तो इसको जन्नत की तरफ दिखा देगा रास्ता या जहन्नम की तरफ। ये इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 987। इसी ताल्लुक से अबू दाऊद और निसाई ने भी एक हदीस को लेकर क्या है, तवील हदीस है, कि हज़रत अबू हुरैरा से किसी कबीले के एक आदमी के ताल्लुक से बताया गया कि ये बहुत मालदार है। तो हज़रत अबू हुरैरा ने उसे बुला भेजा, बनू आमिर से ये शख्स सबसे ज्यादा मालदार है। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि उसे मेरे पास ले आओ। उसे बुलाया गया तो आपने फरमाया मुझे ये बताया गया है कि तुम बहुत मालदार हो। आमिर ने कहा हाँ अल्लाह की कसम मेरे पास 100 सुर्ख ऊंट है और 100 गंदुमी रंग के ऊंट है। यानी सुर्ख ऊंट सबसे ज्यादा कीमती होते, तो उसका जिक्र किया कि 100 ऊंट है और 100 गंदुमी रंग के भी ऊंट है और 100 गंदुमी रंग के ऊंट है। इस तरह उसने मुख्तलिफ रंगों के ऊंट के ताल्लुक से और गुलामों के ताल्लुक से और घोड़ों के तफसील बयान करना शुरू की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया इस बात से बचो कि ये ऊंट घोड़े और दिगर जानवर तुम्हें अपने पांव तले रोंदे। आपने ये बार बार फरमाया हत्ता कि उस आमिर का रंग मुतगैयर होने लगा। मतलब वो भी ईमान वाले थे। जब हज़रत अबू हुरैरा ने उनसे उनकी पहले दौलत के ताल्लुक से पूछा कि उन्होंने बताया कि इतने इतने जानवर है मेरे पास, कितना माल है और इतने गुलाम है, उसके बाद अगर गौर करें आप और मैं होते और कोई ऐसा रईस आदमी हमारे सामने आता तो क्या करते? खामोश होकर के हाथ रोक करके और सर झुका करके मुस्कुराते हुए खड़े रहते कि हाँ साहब इतने दौलतमंद है। लेकिन एक दाई और जो किसी के दौलत से मरहूम नहीं होता, इम्प्रेस नहीं होता किसी के दौलत से और किसी के जाओ जलाल से और किसी के मनसब से और किसी की सीट से जो मुतासिर नहीं होता, वो सिर्फ खाली के कायनात से डरने वाला होता है और उसे हर वक्त ये फिक्र होती है कि मुझे हर किसी को जहन्नम की आग से बचाना। कोई अगर रईस आदमी गलत काम करते हुए भी हमें दिखता है तो हम खामोश रहते हैं कि अगर मैंने बोल दिया तो उसे बुरा लग जाएगा। हम दुनिया ही कमाने में और दुनिया को ही खुश करने में लगे हुए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या किया, ऐसा दौलतमंद शख्स कि जो अपनी दौलत के बारे में बता रहे हैं, और हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि तुम उस बात से बचो कि ये ऊंट और घोड़े और दिगर जानवर तुम्हें अपने पांव के तले रोंदे। तुम इस बात से बचो कि ये ऊंट और घोड़े और दिगर जानवर तुम्हें अपने पांव से रोंदे और बार बार ये कहने लगे तो वो शख्स जो आमिर थे उनका चेहरा मुतगैर यानी चेहरे का रंग बदलने लगा, खामोश हो गए, डर गए। और फिर उन्होंने कहा, उसने अर्ज किया ए अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु आपकी इस बात का क्या मतलब है? तो आपने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बयान फरमाते हुए सुना है कि जिस शख्स के पास ऊंट हो और वो उसका हक अदा न करता हो, यानी उस ऊंट की ज़कात नहीं देता या मिस्कीन का और मोहताजों का या उसके जरूरतमंदों का ख्याल नहीं रखता, तो कल क़यामत के दिन उसे एक चटियल मैदान में डाल दिया जाएगा और इस ऊंट को उसके ऊपर या इस ऊंट के रेवड़ को, इस ऊंट के पूरी जमात को उसके ऊपर छोड़ा जाएगा और ऊंट उसको रोनता हुआ जाएगा और उस वक्त उस ऊंट को अल्लाह रब्बुल इज्जत और ज्यादा सेहतमंद कर देगा, ताकतवर कर देगा, उसका वजन बढ़ा देगा और फिर उस ऊंट को उसके ऊपर रोते हुए जाएगा, फिर दूसरा ऊंट जाएगा, फिर तीसरा ऊंट जाएगा, फिर चौथा ऊंट जाएगा और जब ऊंट खत्म हो जाएंगे तो पहले ऊंट को फिर से उसके ऊपर छोड़ दिया जाएगा। और ये कब तक होता रहेगा? ये सिलसिला सारे दिन में जारी रहेगा जिसकी मिकदार 50,000 बरस है, हत्ता के लोग के दरमियान फैसला कर दिया जाए। तवील हदीस है जिसमें इस तरीके की बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गई। अबू दाऊद हदीस नंबर 1660, निसाई 2444। क्या नसीहत मिलती है इससे? जब हमें ये पता चल गया कि ये दुनिया की जो जिंदगी है ये महज उस दिन के बराबर जो सिर्फ हिसाबों किताब का दिन है, उसके मुकाबले में अगर इसको तकसीम करेंगे, डिवाइड करेंगे तो चंद मिनट की ये जिंदगी और वो 50,000 साल का दिन, तो उस दिन की अहमियत या उसकी कदर हमारे लिए 50,000 के हिसाब से होनी चाहिए।
और ये जो दिन है 60 साल की 70 साल की जिंदगी, इसको हम उतना ही वेट दें, इतना ही अहमियत दें जितना कि इसकी वक्त है। इसके लिए उतनी ही तैयारी, जैसे हम सफर में रहते हैं तो सफर में अगर हमें सीट ना मिले और हवा का इंतजाम ना हो, एसी ना हो या पंखा ना हो, जगह कम हो, तो हमारे जहन में एक बात आती है कि वक्त कितना लगेगा, कितना सफर है, बस थोड़ा सा ही तो सफर है, चलो निकाल लेते हैं इसको किसी तरह। कि आप उस गाड़ी से उतर जाते हैं, उस गाड़ी से नहीं उतर, क्योंकि असल है मंजिल तक पहुंचना। तो ये सफर है हमारा, इसमें अगर कुछ कम ज्यादा हो रहा है तो उसको हम बर्दाश्त करें, क्योंकि हमें मंजिल तक पहुंचना है। और सिर्फ हिसाबों किताब का दिन 50,000 साल के बराबर है, और फिर उसके बाद जन्नत और जहन्नम जो है वो हमेशा हमेशा। तो हमें आखिरत की तैयारी भी वैसी ही करना है जैसा कि उसकी अहमियत होनी चाहिए। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। उस अल्लाह की तरफ जो ऊंचे दर्जे वाला है, फरिश्ते और रूह यानी जिब्राइल उसके तरफ चढ़ेंगे ऐसे दिन में जिसकी मकदार 50,000 साल होगी। आयत नंबर 4 थी। आयत नंबर 5, तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सब्र जमील से काम लीजिए। फसबिर, तो बस सब्र कीजिए। सब्रन जमीला, कैसा सब्र? सब्रन जमील, बेहतरीन सब्र। आप देखिए, मुशरिकीन मक्का आपकी तकजीब कर रहे हैं, आपकी हंसी उड़ा रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि जिस अजाब का मुतालबा कर, अजाब के बारे में हमें बता रहे हो, उसका उसको ले आओ। लेकिन उसके बाद भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत इत्मीनान और सुकून के साथ, बगैर गुस्सा लाए और सब्र के साथ उनको आगे बताते जाते। जैसे हमने देखा सूरत ताइफ में कि ताइफ वाले आपके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, आपकी तकजीब कर रहे हैं, आपको तकलीफ पहुंचा रहे हैं, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठा करके क्या कहते हैं कि ए अल्लाह, तो इन्हें माफ कर दी, ये नहीं जानती ये किसे मार रहे, ये कर क्या रहे। तो इनकी बात में सब्र क्यों? क्योंकि ये नहीं जानते कि हकीकत में ये कयामत होने वाली, वो दिन आने वाला है, उसके सामने पेशी होने वाली। एक तो मतलब ये निकला कि मधु हमारे साथ जो भी कर रहा है, और मक्की जिंदगी के अंदर यही बात बार बार होते रही, सब्र कीजिए, सब्र कीजिए, सब्र कीजिए। और मदीना के अंदर फिर डबल अहकाम आना शुरू हुए, जुल्म का बदला भी शुरू हुआ, जुल्म को रोकने के लिए फिर वो दूसरी तरकीब शुरू की गई। लेकिन मक्का के अंदर दावत के काम में आने वाली जो मुसीबतें और परेशानी थी, उसमें सब्र का ही हुक्म देते गए। और ऐसे बड़े बड़े जुल्मों के ऊपर भी सहाबा इकराम ने कभी हाथ नहीं उठाया, वो बस सब्र ही करते रहे। कैसे कैसे जुल्म वो हम देख सकते हैं, जानते हैं। तो हमारी जिंदगी, जैसे यहाँ पे कहा गया कि सब्र करते रहे, तो इल्म हमारे पास आया और हम उस इल्म को लोगों तक पहुंचाएंगे, दावत देंगे, दीन पहुंचाएंगे, और जो तकलीफ आएगी उसमें हमें सब्र करना है। और सब्र कैसे होता है? सब्र होता है तहज्जुद के जरिए से, अल्लाह से दुआ के जरिए से, अल्लाह की कुर्बत के जरिए से, नमाज के जरिए से। तो हमारी जिंदगी भी बस इसी तीन चीजों के अंदर घूमने चाहिए। एक तो हम इल्म हासिल करें और उस इल्म को लोगों तक पहुंचाएं, इसी को दावत कहते हैं, दावत दें। और फिर तीसरा, जब वो परेशान करें तो हम उस पे सब्र करें, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं। और दूसरा मतलब ये कि हमें जो तकलीफ दावत की लाइन से पहुंचाई जा रही है, तो उसमें शिकायत न करें। बाज दफा ऐसा होता है कि हम दूसरे ही लोगों से शिकायत करने लगते हैं कि मैं दावत का काम कर रहा हूँ, मेरे ऊपर ये परेशानी आ रही है, लोग मुझे ऐसा कह रहे हैं, लोग मुझे ऐसा कह रहे हैं। तो वो जो लोग जिसको आप ये बात कहानी सुना रहे हैं, अगर वो दाई नहीं है, वो अगर दीन नहीं जानता है, दावत के काम की अहमियत को नहीं जानता है, तो वो उल्टा आपको डिमोटिवेट करेगा, आपको पस्त हिम्मत करेगा और कहेगा क्यों कर रहे हो काम, ये तो उलमाओं का काम है, तुमको करने की जरूरत क्या है, तुम तो अच्छे कारोबार वाले हो, अच्छा कारोबार जानते हो, अपना कारोबार देखो, ये क्या लग गए इस चीज में। और अभी तो आपकी अच्छे से सुन लेगा, लेकिन बाहर जाकर के हंसी और मजाक भी उड़ा सकता है। तो सब्र वो कि जिसमें शिकायत ना हो लोगों से, हाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने हाजिर होकर के, उसके सामने सजदा करके, उससे हम हिम्मत मांगे, उससे हम दुआ मांगे, उससे चीजों के आसान होने के लिए दुआ करें। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने सिखाया, रब इश्राहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक्दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। किससे शिकायत? अल्लाह रब्बुल इज्जत। किससे सवाल? अल्लाह से। तो हम दूसरों से शिकायत ना करके अल्लाह रब्बुल इज्जत से करें। हाँ, अगर कोई हम मिजाज है और वही काम करने मतलब दाई है, दीन को समझने वाला है, तो मशवरतन हम मशवरा लेने के लिए हम उससे बात कर सकते हैं कि ऐसे ऐसे हालात चल रहे हैं, उसके लिए हम क्या करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तौफीक अता फरमाए। इससे ये नतीजा निकला, इसमें देख सकते हैं हम सूरह शूरा आयत नंबर 18 के अंदर अल्लाह फरमाता है, सूरह शूरा आयत नंबर 18, जो लोग इस कयामत पर ईमान नहीं रखते वो इसके लिए जल्दी करते हैं, और जो मोमिन है वो इससे डरते हैं और जानते हैं कि वो बरहक है। ये फर्क बताया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कि जो ईमान नहीं रखते वो इस कयामत की जल्दी करते, कि तुम जिससे डरा रहे हो जल्दी ले आओ, लेकिन जो ईमान वाले हैं वो डर जाते हैं कि और वो यकीन रखते हैं कि ये होने वाला है। आयत नंबर 6 और 7, बेशक वो लोग उसको दूर रखते हैं, मतलब कयामत को दूर रखते हैं। इसमें हम अपने आप को भी शामिल करके देखें कि क्या हमें यकीन है कि कयामत बस करीब है।
मौत करीब है, कब्र का मंजर करीब है, तो अल्लाह फरमाता है कि बेशक वो लोग इसे दूर देखते हैं और हम इसे करीब देखते हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत बता रहा है कि ये बहुत करीब है, ये बहुत जल्द तुम्हें आ लेने वाली है। सूरह अंबिया आयत नंबर 1, लोगों के लिए उनके हिसाब का बहुत करीब आ गया है, उनका हिसाब बहुत करीब आ गया है। इसमें हम अपने आप को सामने रख करके कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे कलाम कर, और वाकई अल्लाह हम ही से कलाम कर रहा है कि लोगों के लिए इनका हिसाब बहुत करीब आ गया है और वो बड़े गफलत में मुंह मोड़े हुए पड़े हैं। सैयदा अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और कयामत इस तरह भेजी गई है जिस तरह ये दो उंगली, और आपने शहादत की उंगली और बीच की उंगली को दिखाया इशारा करके कि मेरे बाद अब कयामत आएगी, यानी मेरे बाद अब कोई नबी नहीं, मेरे बाद अब कोई किताब नहीं, यानी कुरान के बाद अब कोई किताब नहीं आएगी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई दूसरे नबी नहीं आएंगे, अब सिर्फ कयामत ही आएगी, इतना करीब है कयामत। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6505। तो कयामत जिसके ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ये इसको बहुत दूर समझते हैं और हम इसे बहुत करीब देखते हैं, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें खबर दे रहा है कि कयामत बहुत करीब है, बहुत करीब है कि तुम अपने रब से जा मिलने वाले हो, अपने रब के सामने हाजिर किए जाने वाले हो। आयत नंबर 8 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, जिस दिन आसमान पिघले तांबे जैसा होगा, यानी तलचट के जैसा हो जाए, जिस दिन आसमान पिघले तांबे की तरह होगा, यानी कयामत की हौलनाकी यहाँ पे बताई जा रही है कि ऐसी सख्त वो घड़ी होगी या दिन होगा कि जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान को अपने हाथ में लपेटेगा और आसमान तलचट की तरह हो जाएगा, पिघले हुए तांबे की तरह हो जाएगा, और पहाड़ धुनी हुई ऊन जैसे हो जाएंगे। तो पहाड़ धुनी हुई रूह की तरह हो जाएंगे, जैसे पिछली क्लास में हमने देखा कि पहाड़ बादल की सतह में ला करके चलाए जाएंगे, पहाड़ को जमीन से टकरा करके उस रेजा रेजा कर दिया जाएगा, और यहाँ पे बताया कि जब उसे टकराया जाएगा, वो जब रेजा रेजा होगी तो ऐसी उड़ेगी जैसे धुनी हुई रुई। आपने कभी देखा है धुनी हुई रुई को किस तरीके से वो उड़ती है जब रजाई वगैरह बनाई जाती है? तो ऐसी इस जमीन की हालत होगी, और हम तस्वीर भी कर सकते हैं इस साइंस के दौर में कि जब सितारों को बेनूर कर दिया जाएगा और सितारे झड़ पड़ेंगे, और जब आप देखें इतने बड़े बड़े सैयारे जब झड़ेंगे और एक दूसरे से टकराएंगे तो इनका क्या हाल होगा, जब गैलेक्सी एक दूसरे से टकराएगी, जब सितारे एक दूसरे से टकराएंगे तो क्या हाल होगा। सूरह कारिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अल-कारिया, और पहाड़ ऐसे हो जाएंगे जैसे धुनी हुई रंगीन ऊन हो। अल्लाहु अकबर। तो यहाँ पर कयामत की हालाकी बताई गई। आयत नंबर 10, वला यसअलु हमीमुन हमीम, और कोई जिगरी दोस्त किसी जिगरी दोस्त को ना पूछेगा। गर्म खून दोस्त यानी एक दूसरे के लिए जो बिल्कुल तैयार होते हैं, वो दोस्त एक दूसरे को नहीं पूछेंगे। यहाँ पर इन आयतों में नाफरमानों का जिक्र हो रहा है कि नाफरमानों की हालत कैसी होगी उस कयामत के दिन, कि अगर ये फिदिये में अपनी दौलत को, अपनी औलाद को और रिश्तेदारों को भी देना चाहेंगे तो कबूल नहीं किया जाएगा। तो उसमें सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पे जो जिक्र किया वो दोस्त का जिक्र, क्या हिकमत लगती है। यहाँ नाफरमानों का जिक्र है, और हम अगर अपना मुहासबा करें, और हमें मुहासबा करना चाहिए, जैसे अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक जब अपने मातहत लोगों को खत लिखा करते थे तो अक्सर वो बेशतर ये लिखा करते थे कि अल्लाह तुम्हारा हिसाब ले, इसके पहले तुम खुद अपना हिसाब ले लो। तो जब हम अपना मुहासबा करते हैं अपनी जिंदगी का, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानियां जो हमने की है, तो जाहिर सी बात है कि हमने अपने नफ्स के पीछे दुनिया की लालच में, हुब्बे दुनिया हुब्बे शहरत, और अपने नफ्स की ख्वाहिश को पूरी करने के लिए हमने नाफरमानियां की है। लेकिन जरिया कौन था, अगर हम उसके ऊपर गौर करें तो सबसे पहले नाफरमानियों का जो जरिया बनता है वो हमारा दोस्त, और यहाँ पे सबसे पहले जिक्र किया गया वो दोस्त। अब हम सब अपना मुहासबा करें कि क्या क्या गुनाह किए और उस गुनाह में हमको किसने उकसाया था, किसने प्रेरित किया था। और वो दोस्त अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि तुम्हें पहचानने से इनकार करे, वो तुम्हें नहीं पूछेगा। और फिर इसके बाद नाफरमानी होती है बेटे के वजह से कि उसका अच्छा घर हो जाए, उसका अच्छा कारोबार हो जाए, तो अल्लाह के हराम और हलाल को भूल करके और बेटे को स्टैंड करने के लिए, बेटे को उसके पैरों पे खड़ा करने के लिए नाफरमानियां कर। फिर बीवी की वजह से नाफरमानियां होती, उसके गैर शरई मुतालबे को पूरा करने के लिए। फिर भाई, उसके वजह से नाफरमानियां होती। फिर खानदान कबीला, ये खानदान वाले ना नाराज हो जाए तो वो तो हल्दी का रस्म भी होगा और बारात भी जाएगी और डीजे भी होगा, फिर फला भी होगा, फला भी होगा, खानदान वाले। तो इन सब का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पे कर दिया कि जब वो हश्र का मैदान होगा, जब 50,000 साल का दिन होगा, और वो ऐसा दिन होगा कि तारे बेनूर हो जाएंगे और सब एक दूसरे से टकरा करके रूई की तरह उड़ने लगेंगे,
आसमान को लपेट लिया जाएगा और उस दिन हम सब एक दूसरे को पहचान रहे हो और पहचानने के बावजूद क्या हालत होगी उसका जिक्र आयत नंबर 10 और कोई जिगरी दोस्त किसी जिगरी दोस्त को न पूछेगा। इस तालुक से सूरह आबसा आयत नंबर 37 उस दिन उनमें से हर शख्स की एक ऐसी हालत होगी जो उस दूसरे से बेपरवाह कर देगी, मतलब हर किसी की ऐसी हालत होगी, ऐसा नफसा नफसी का आलम होगा कि एक दूसरे से बेपरवाह हो जाएंगे, कोई किसी का पुरसान हाल नहीं होगा। सूरह लुकमान में अल्लाह फरमाता है सूरह लुकमान आयत नंबर 33 ए लोगों अपने रब से डरो और उस दिन से डरो कि ना बाप अपने बेटे के काम आएगा। आज दुनिया में बाप बेटे के लिए अल्लाह की खूब नाफरमानी और ना कोई बेटा ही ऐसा होगा जो अपने बाप के काम आने वाला। यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है, इन्ना वादल्लाही हक, अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह हमसे वादा कर, तो कहीं दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे में ना डाल दे, या अल्लाह का वादा सच्चा है दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे में ना डाल दे और कहीं वो दगाबाज यानी वो दोस्त या वो दुश्मन या वो शैतान, इंसान में का शैतान हो या जिन्नातों में का शैतान हो, तो वो कहीं धोखेबाज अल्लाह के बारे में तुम्हें धोखे में ना रख। सूरह मोमिनून आयत नंबर 101 में अल्लाह फरमाता है, सूरह मोमिनून आयत नंबर 101 फिर जब सूर में भूखा जाएगा तो उस दिन उनके दरमियान ना कोई रिश्ते होंगे और ना वो एक दूसरे को पूछेंगे, यानी सारे रिश्ते पहचान रहे होंगे लेकिन रिश्ते भूल जाएंगे कि ये मेरी माँ है, ये मेरा बाप है, ये मेरा भाई है, बेटा है या मेरा दोस्त है, भूल जाएंगे। देख रहे होंगे, पहचान रहे होंगे, रिश्ता भी पहचान रहे होंगे लेकिन उसके बाद भी उसका पास लिहाज नहीं हो। सूरह आबसा आयत नंबर 34-37 जिस दिन आदमी अपने भाई से भागेगा, अपनी माँ से और अपने बाप से और अपनी बीवी और अपने बेटों से, उस दिन उनमें से हर शख्स की एक जैसी हालत होगी जो उसे दूसरों से बेपरवाह कर। क्या सबक मिलता है शायद से माइश सदीका रजी अल्लाह ने नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या वो एक दूसरे को देखेंगे जब हश्र का मैदान होगा, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि वो ऐसा हौलनाक दिन होगा कि किसी को किसी की परवाह ना होगी, कौन कहाँ है क्या देख रहा किसी को, ऐसा हौलनाक दिन। तो इस आयत से हमें ये सबक मिला कि आज हम जिसका लिहाज करके अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानियां कर रहे हैं, दोस्त का लिहाज करके बेटे के वजह से, बीवी के वजह से, रिश्तेदारों की वजह से अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं, कल हश्र का मैदान और यहाँ पे सिर्फ चंद लम्हे की जिंदगी उस जिंदगी के बराबर, उस जिंदगी के मुकाबले में यानी हिसाब और किताब की जो जिंदगी होगी हश्र के मैदान की, उसके मुकाबले में ये जिंदगी चंद लम्हे की जिंदगी है और इसमें अगर हमने इनका लिहाज किए तो कल हश्र के मैदान में ये हमें पहचानने वाले भी नहीं और इनसे हमें कोई फायदा और कुछ हासिल होने वाला नहीं। तो आज हमें चाहिए कि हम आखिरत को सामने रख करके अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा को सामने रख करके काम करें, ना कि इनके रिश्तों को देख करके और अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करें। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। ये आयत नंबर 10 थी। आयत नंबर 11 हालांकि वो उन्हें दिखला भी दिए जाएंगे यानी ये तुम्हारा बाप है, ये तुम्हारा दोस्त है, ये तुम्हारा भाई है, ये फला है, यानी वहां पे हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से पहचान रहे हो। मुजरिम चाहेगा कि काश अजाब से बचने के लिए अपने बेटे फिदिये में दे। अब जिस बेटे के लिए उसने नाफरमानी किया था हश्र के मैदान में, उससे जहन्नम से बचने के लिए वो क्या क्या करेगा कि वो कहेगा कि काश मैं अपने बेटे को दे करके इससे बच जाऊं और अपनी बीवी और अपने भाई को दे दूं और अपना खानदान जो उसे पना देता था, उस दिन वो पूरी खानदान को भी फिदिये में दे करके, दान में दे करके बचने की कोशिश करेगा और जितनी जमीन पर है वो सब, मतलब दुनिया के अंदर जो कुछ भी चीजें हैं अगर उसको उसका मालिक बना दिया जाए तो वो सब कुछ दे करके, पूरे रिश्तेदारियां दे करके ये मुतालबा करेगा या ये ख्वाहिश करेगा कि मैं बच जाऊं, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं। और दुनिया में तो अल्लाह ने ये सब नहीं मांगा कि तुम बेटा कुर्बान कर दो या बीवी को छोड़ दो या दौलत को छोड़ दो या पूरी दौलत को अल्लाह के रास्ते में लुटा दो, ऐसा तो कोई भी मुतालबा नहीं। और ये हुआ क्यों? अल्लाह आगे फरमाता है फिर वो फिदिया उसे निजात दिला दे, मतलब वो ये चाहेगा कि ये सब ले लें और मुझे निजात मिल जाए, इन्हीं की वजह से मैंने नाफरमानियां किया था, तो गोया कि ये सब ले लो लेकिन मुझे निजात दे दो, लेकिन हरगिज नहीं। अल्लाह फरमाता है हरगिज नहीं, बेशक वो भड़कती हुई आग है, मतलब उस आग में तुम्हें जाना हो, वो भड़कती हुई आग है। आयत नंबर 15 हरगिज नहीं। अब तुम यहाँ पे दुनिया में हश्र के मैदान में कोई भी ख्वाहिश करो कि मुझे वापस एक बार जाने दिया जाए ताकि मैं ईमान ला लूं और नेक लोगों में से हो जाऊं, अब मैं अंबिया की बात मान लूंगा, या ये इनकी वजह से मैंने नाफरमानी किया था, ये सबको ले लो और मुझे बचा लो, हरगिज नहीं, कुछ नहीं होगा। और वो भड़कती हुई आग है, चमड़िया उधेड़ दी,
चमड़ियां उधेड़ देगी। आप बार बार सुनते होंगे कि जहन्नम के ताल्लुक से जब आता है तो स्किन के ऊपर अजाब के ताल्लुक, क्योंकि स्किन ही है जो एहसास करती है, जिसके अंदर सेंस हो। इब्ने अब्बास फरमाते हैं जहां पे हाथ पैर और जिस्म की चमड़ी उखेड़ी जाएगी वहीं पर सर की चमड़ी को भी उधेड़। आप गौर करें, अपने हाथ को सामने रखें और उस हाथ की चमड़ी को अगर नोचा जा रहा है, छीला जा रहा है, जैसे आप लौकी को छीलते हैं, कैसी शिद्दत की तकलीफ हो। क्यों? इस हकीर दुनिया को हासिल करने के लिए अल्लाह की नाफरमानी, इस चंद लम्हे की जिंदगी उसके मुकाबले में, और उसको नजरअंदाज किया, अल्लाह के नबी की बात को, अल्लाह की बात को नजरअंदाज, और दुनिया को हासिल किया अल्लाह की नाफरमानी। और क्या वजह है, ये आगे की आयत में भी आ रहा है, आयत नंबर 17 और 18 के अंदर। वो हर उस शख्स को पुकारेगी, जहन्नम हर उस शख्स को पुकारेगी, वो भड़कती हुई आग जो चमड़ी को उधेड़ देने वाली है किसे पुकारेगी? क्यों गया ये जहन्नम? क्यों इसके दोस्त इसके काम नहीं आ रहे और रिश्तेदार इसके काम नहीं आ रहे? क्या जुर्म था इस? अल्लाह इस जुर्म से हम सबको महफूज। वो हर उस शख्स को पुकारेगी जिसने पीठ फेरा और हक से, किससे पीठ फेरा? नबी से पीठ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नबी से पीठ फेरने से मुराद क्या है? नबी की बात। और नबी की बात क्या है? सारे अंबिया की एक ही बात, अनअबुदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, एक अल्लाह की इबादत करो तागूत का इनकार। उससे पीठ फेरा, कुरान से पीठ फेरा। कुरान में क्या है? कुरान के अगर मौजू को आप अलग अलग करें तो तीन हिस्सों में उलमा फरमाते हैं कि ये बढ़ जाएगा। एक हिस्सा सिर्फ तौहीद और दूसरा हिस्सा अवामिर नवाही का, यानी अहकाम मसाइल का, सारे अहकाम मसाइल, नमाज, रोजा, ज़कात, सब। और एक हिस्सा नसीहतों का, कि अच्छे लोगों का अंजाम, बुरे लोगों का अंजाम। तो एक हिस्सा सिर्फ तौहीद, और पीठ फेरा से मुराद फिर क्या हुआ? कुरान से पीठ फेरा, यानी फिर अल्लाह की तौहीद से पीठ फेरा। नबी से पीठ फेरा तो नबी की भी तालीम वही, इससे मिलती जुलती आयत हम पीछे पड़ चुके, उसको भी मैं सुनाऊंगा। तो यहाँ पे हुकूकुल इबाद से पीठ फेरा, और फिर और माल जमा किया और सैद सैद करके रखा, हुकूकुल्लाह में भी खयानत की और हुकूकुल इबाद में भी खयानत। फिर से आयत को देखें, आयत नंबर 17 और 18। और हर उस शख्स को जहन्नम पुकारेगी जिसने, यानी वो आग पुकारेगी जिसने पीठ फेरा, पीठ फेरी होगी और हक से मुंह मोड़ा होगा, हक इस्लाम से, और माल जमा किया और सैद सैद करके रखा। इससे मिलती जुलती आयत हमने सूरह हाका में पढ़ा था, सूरह हाका आयत नंबर 33 और 34। बेशक वो अल्लाह अजीम पर ईमान नहीं लाते, जो जहन्नम में जाएंगे वो बेशक अल्लाह अजीम पर ईमान नहीं लाते थे। क्या मुराद है? अल्लाह पर ईमान नहीं लाते थे, अल्लाह की वाहदानियत को कबूल नहीं किया, अल्लाह के एक होने को, उसकी रुबूबियत में, उसकी उलूहियत में, उसके अस्मा और हुस्ना में उसको एक नहीं तसव्वुर किया, उस पर ईमान नहीं लाया, अल्लाह पर ईमान नहीं लाया, अल्लाह के कलाम पर, अल्लाह के नबी पर, अल्लाह के दीन पर ईमान नहीं लाया। और ना मिस्कीनों को खाना खिलाने पर शौक दिलाता था, और हुकूकुल इबाद में भी इसने जो है खयानत, और जो हुकूकुल्लाह में खयानत करता है वो हुकूकुल इबाद में भी खयानत। अंजाम क्या हुआ? लिहाजा आज यहाँ कोई उसका गमखार दोस्त ना होगा। वहां पे दोस्त का जिक्र पहले किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, यहाँ पर अंजाम के बाद में जिक्र किया कि वो जिसने अल्लाह का हक अदा नहीं किया, यानी ईमान नहीं लाया, और मिस्कीन को खाना खिलाने पर लोगों को नहीं उभारा, यानी हुकूकुल इबाद पूरा नहीं किया, तो वहां पे इसका दोस्त इसके कोई काम नहीं, और इसका खाना और पीना क्या हो, और जख्मों के धोवन के सिवा कोई खाना नहीं। जख्मों का धोवन, यानी जो जख्म होते हैं जब उसको धोया जाता है, जब फोड़ा वगैरह हो जाता है, उसको धोया जाता है तो क्या निकलता है? खून और पीप। तो खून और पीप उनका खाना होगा, और जख्मों के धोवन के सिवा उनका कोई खाना नहीं होगा, ये उसका अंजाम होगा। और यहाँ पर भी इसका अंजाम यही बताया गया कि इसके लिए वो आग है जो इसकी चमड़ियों को उधेड़ करके रख देगी। और ये इसलिए हुआ कि वो हर उस शख्स को पुकारेगी जिसने पीठ फेरी और हक से मुंह मोड़ा और माल जमा किया और सैद सैद करके रखा। फिदिया जो ये दे करके बचना चाहेगा हश्र के मैदान में, ये हमारी आखिरी हदीस रहेगी आज की क्लास की। और मैं समझता हूँ कि आज की क्लास में ये एक बहुत बड़ी इबरत की बात, देखिए फिदिया दे करके जो बचना चाहेगा कि मेरी औलाद को ले लो, बीवी को ले लो, बच्चों को ले लो, सब ले लो और पूरा माल ले लो, लेकिन मुझे बचा लो, तो इतना फिदिया देने को तैयार है। लेकिन दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतना नहीं मांगा, दुनिया में अल्लाह ने इससे क्या मांगा? उस जहन्नम की आग से बचने के लिए, हश्र की रुसवाई से बचने के लिए, कयामत के उस अजाब से बचने के लिए दुनिया में अल्लाह ने क्या मांगा? इस हदीस से हमें पता चलेगा, जो इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ने बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स से फरमाएगा जिसे जहन्नम में सबसे हल्का अजाब होगा, उस शख्स को लाया जाएगा और उससे अल्लाह कलाम करेगा जिसको जहन्नम में सबसे हल्का अजाब है, कि अगर तेरे पास, अल्लाह कहेगा कि अगर तेरे पास दुनिया और जो कुछ उसमें है वो सब होता तो क्या तू उसको फिदिये में दे देता और इस अजाब से बच जाता?
छोड़ने के लिए, मतलब इस अजाब से बचाने के लिए, बचने के लिए, अगर तेरे पास दुनिया और दुनिया की सारी नेमत हो, मतलब ये पूरी जमीन उसके पास में है, पूरी हुकूमत उसके पास है, इतना सोना चांदी दौलत है, और उसे सबसे हल्का अजाब हो रहा, तो वो क्या कहेगा? वो बोलेगा कि हाँ, मतलब ये सब कुछ देकर के मैं इस अजाब से बचने की कोशिश। अल्लाह ताला फरमाएगा कि मैंने तो तुझसे इससे बहुत आसान बात चाही, मतलब मैंने इतना तो नहीं चाहा था, ये पूरी दुनिया तो नहीं चाही थी मैंने कि अपनी औलादों को जो है कुर्बान करो, या बीवी को छोड़ो, या घर बार को छोड़ दो, या पूरी दौलत को दे दो, मैंने इतना तो मुतालबा नहीं किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाएगा, तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि मैंने तुझसे इससे बहुत आसान चीज चाही थी जिसमें कुछ भी खर्च नहीं था। जब तू अभी आदम की पुश्त में था कि तू शिर्क न करना, आदम की पुश्त में जब हम थे तो हमारी रूहों को निकाल करके अल्लाह ने क्या खिताब किया था? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? यहाँ पे रसूलल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह फरमाएगा हश्र के मैदान में, जब तू अभी आदम की पुश्त में था कि तू शिर्क ना करना, मैं तुझे जहन्नम में नहीं ले जाऊंगा, लेकिन तूने ना माना और शिर्क किया। मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2805। क्या नसीहत मिली? कि कल हश्र के मैदान में एक तो हमारे पास कुछ नहीं हो, हम तन्हे तन्हा जमीन से निकाले जाएंगे, ऐसे जैसे माँ की कोख से जन्म लेते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर किए जाएंगे, कुछ नहीं होगा, लेकिन बिलफर्ज अगर हमारे पास हो भी समझने के एतबार से, तो हम अपनी औलाद, अपने रिश्तेदार, अपनी सारी दौलत भी दे देंगे, और अगर हमें अल्लाह पूरी दुनिया का मालिक बना दे और पूरी दुनिया भी देना चाहेंगे तो भी कबूल नहीं किया, उस जहन्नम से हम नहीं बच सकते। तो उस जहन्नम से बचने के लिए दुनिया में क्या करना है? मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2805। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इतना मुतालबा नहीं किया, मैंने तो सिर्फ आदम की पुश्त से तुझे निकाल करके सिर्फ ये क्या कहा था कि तू शिर्क न, लेकिन तूने शिर्क किया। सिर्फ अगर हम तौहीद पर आ गए, तौहीद को हमने समझ लिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तौहीद रुबूबियत को, तौहीद उलूहियत को, कि इबादत के क्या अक्साम है और क्या क्या चीजें इबादत है, और तौहीद अस्मा और हुस्ना को, यही पे सबसे ज्यादा शिर्क होता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के कितने नाम है ये अल्लाह ही रब्बुल इज्जत बेहतर जानता है, उसमें से कुरान और हदीस के अंदर चंद नाम जिक्र किए गए हैं, और उन नामों में से भी सिर्फ 99 नाम अगर हम उसका अहाता कर लेंगे, उसको सीख लेंगे, उस पर ईमान ले आएंगे, उसके ऊपर अमल हो जाएगा, उसके मुताबिक हमारा अकीदा और ईमान हो जाएगा, अमल होगा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जहन्नम से हमें बचा ले। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सही मानों में तौहीद परस्त बना दे। आयत नंबर 18 तक की आज की क्लास रहेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि खालिक के मालिक, जब तक हमें तू जिंदा रख, ईमान के ऊपर, इस्लाम के ऊपर हमें जिंदा रख, और जब हमारा खात्मा कर तो ईमान के ऊपर हमारा खात्मा कर, और खात्मा बिल खैर फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।